क्या आपने कभी सोचा है कि एक छोटा सा मेंढक इतनी लंबी छलांग कैसे लगा लेता है? इसके लचकदार पांव और बिजली की तरह तेज जुबान इसे शिकार के लिए नाकाबिले यकीन ताकत देते हैं। ये अपनी हिम्मतनाक छलांग से कई गुना बड़े फासले तय कर सकता है, लेकिन हकीकत ये है कि इतनी ताकत होने के बावजूद इसकी जिल्द सबसे नाजुक है। जरा सा जहरीला पानी या माहौल की आलूदगी इसके लिए मौत का सबब बन सकती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, और कमेंट में हमें बताएं कि अगली बार हम वीडियो किस जानवर पर बनाएं। अल्लाह हाफिज।